ग्रिड सी जो है 16 तार वाला होता है। एक नंबर पर आता है रेड तार ब्लैक लकीर है। यहां पर आता है टीपीएस। टीपीएस जो है ये टीपीएस सेंसर की तार है। टीपीएस सेंसर इसका 3 तार वाला है। तीन तार वाला टीपीएस हो गया। ये जो टीपीएस है ये टीपीएस के 2 नंबर पर लगेगा। टीपीएस कंप्यूटर में 2 नंबर का है। ये रेड तार व्हाइट लकीर है। यहां पर आता है ECT1। ये वाटर टेम्परेचर सेंसर की तार है। वाटर टेम्परेचर सेंसर इसका 2 तार वाला होता है। ECT सेंसर और ECT जो है ये इसके 1 नंबर पर लगेगा। उसके बाद 3 नंबर जो है वो है रेड तार ग्रीन लकीर है। यहां पर आएगा मैप जो है ये मैप सेंसर की तार है। इसका ग्रिड भी 3 तार वाला होता है। मैप जो है ये मैप सेंसर के 3 नंबर पर लगेगा। उस पर 4 नंबर जो है ये यहां पर आता है येलो तार रेड लकीर। यहां पर आएगा VCC1। VCC1 जो है ये 5 वोल्ट होता है और ये मैप सेंसर में लगती है। मैप सेंसर में ये 1 नंबर पर लग जाएगी 5 वोल्ट। और ये जो है ये तीनों सिग्नल की तारें होती है। ये सिग्नल की तारें ये 5 वोल्ट में। 5 नंबर जो है यहां पर आता है ग्रीन तार व्हाइट लकीर। और यहां पर आएगा BKSW। BKSW जो है ये ब्रेक स्विच की तार है। ब्रेक प्रेस करेंगे वहां से पॉजिटिव आता है। ब्रेक प्रेस करेंगे वहां से पॉजिटिव आता है 12 वोल्ट और ये यहां पर लग जाएगा ब्रेक स्विच से। 6 नंबर इसकी यहां पर आता है रेड तार ब्लू लकीर है। ये जो है यहां पर आता है KS जो है ये नॉक सेंसर की तार है। नॉक सेंसर इसका एक ही तार वाला होता है। और इसमें लग जाएगा KS नॉक सेंसर। इसके बाद 7 नंबर खाली है। आठ नंबर पर आता है रेड कलर की तार है। यहां पर लग जाएगा आपका IAT जो है ये इनटेक एयर टेम्परेचर सेंसर 2 तार वाला होता है वो। और IAT इसके 1 नंबर पर लग जाएगा। नौ नंबर इसकी खाली है। 10 नंबर पे आता है येलो तार ब्लैक लकीर है। यहां पर आएगा VCC2। VCC2 जो है ये भी 5 वोल्ट होता है। और ये तार जो है ये TPS सेंसर में चली जाएगी। TPS सेंसर में ये 3 नंबर पर लग जाएगी VCC2। उसके बाद 11 नंबर है। यहां पर आता है ग्रीन तार ब्लैक लकीर। यहाँ आएगा SG2 जो है ये सेंसर ग्राउंड होता है।
यहाँ से ग्राउंड जाता है कंप्यूटर से और वो टीपीएस में 1 नंबर पर लग जाएगा। टीपीएस में 1 नंबर पे, ईसीटी सेंसर में भी 2 नंबर पे, आईईटी सेंसर में भी 2 नंबर पे, ये इन तीनों सेंसरों में ये तार लगेगी। उसके बाद 12 नंबर है ग्रीन तार वाइड लकीर, यहाँ आएगा SG1, ये भी सेंसर ग्राउंड है और ये मैप सेंसर में लग जाएगी। मैप सेंसर में ये 2 नंबर पर लग जाएगी SG1। उसके बाद 13, 14, 15 ये 3 तारें खाली हैं। 13, 15 ये 3 तारें खाली हैं। 16 नंबर जो है यहाँ पर ग्रीन तार रेड लकीर है, यहाँ पर आएगा EL। EL जो है ये IMA सेंसर और ELD सेंसर, 2 सेंसर होते हैं। अगर आपकी गाड़ी में एक जापानी कंप्यूटर लगा हुआ है तो फिर ये ELD सेंसर लगेगा, उसमें 3 तार वाला होता है। और अगर पाकिस्तानी कंप्यूटर लगा हुआ है पाकिस्तान संबल का तो उसमें IMA सेंसर लगा होगा, जो कि ड्राइवर साइड के पैरों में साइड पर जो कार्नर वाली जगह है वहाँ लगा होगा। और IMA से वो फ्यूल एडजस्ट करने के लिए होता है, ये तार उसमें लग जाएगी। ये ग्रिड सी की डायग्राम भी कंप्लीट हो गई।